सत श्री अकाल, राम राम भाइयों। स्वागत है आपका एक और मेरे रियल साइड न्यू एक्सावेटर ब्लॉग में। तो आज का जो हमारा काम है, आज ये कटिंग और प्लस लोडिंग का काम है। डंपर भी लोड करेंगे और कटिंग भी करेंगे। और अभी आपको मैं कटिंग भी दिखाता हूँ जो कटिंग करनी है। जहाँ पे जो माल भी लोडिंग करेंगे और साथ में इस पहाड़ की कटिंग भी करेंगे। जितनी भी कटिंग है जिस कटिंग भी करेंगे। और डंपर भी रेडी है। तो आप सब देख सकते हो डंपर भी अपने पास मशीन के नीचे लगने के लिए रेडी है भाई। तो अभी डंपर भी लोडिंग करेंगे साथ साथ और साथ में कटिंग भी करेंगे। रात में काम करने का अपना अलग ही मजा है। तो वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है आज भी। तो एक सेकंड भी मिस मत करना। करते हैं अभी काम स्टार्ट। भाइयों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और कमेंट में बताना आपको पत्थर वाला सीन और डंपर लोडिंग कैसी लगी।
अगर चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, जब तक के लिए सारे भाइयों को सत श्री अकाल, राम राम।